स्पेंड करने थे। तो मेरे को ना जो गिफ्ट तो मिल गए थे, बट मेरा बैग हमने ऑर्डर किया था जो मेरे मम्मा पापा की तरफ से था, तो वो अभी तक नहीं आया था। तो मैंने सोचा था कि मैं सारे गिफ्ट आप लोगों को साथ ही दिखाऊंगी, तो हम दिखाती हूँ। तो सबसे पहले ये है बैडमिंटन। ये बैडमिंटन मेरे को ताई जी ने दिया है। ओके, चलिए हम इसको खोलते हैं ताई जी और ताऊ जी की तरफ से। ओके, तो यहाँ पे हमें इसके अंदर एक शटल भी मिलती है। वाओ, हमें 2 अलग अलग रंग के बैडमिंटन मिलते हैं, ऑरेंज प्लस ग्रीन। ओके, और नेक्स्ट मेरे को मिला है ये बैग। बैग नहीं आया था क्योंकि हम लेने अभी गए थे नवरात्रों में, क्योंकि शायद में कोई भी नई चीज नहीं लाते हैं। ये देखिए गर्ली बैग है, बॉयज का लिए। यहाँ पे हमें चीज मिलती है जिसके अंदर हम अपना ज्योमेट्री बॉक्स या टिफिन डाल सकते हैं। मैं तो यहाँ पे ज्योमेट्री बॉक्स डालूंगी। और हमें यहाँ पे दूसरी चेन मिली है जिसके अंदर हमें देखिए एक चेन वाली पॉकेट भी मिलती है। देखो, और कुछ ये केस मिले हैं। इसके अंदर सामान रखने के लिए नेक्स्ट चेन में देखो, ये इसके फीचर्स और ये तो सिंपल है बिल्कुल। हेलो, नेक्स्ट में हमें यहाँ पे डायरी या और सामान रखने के लिए मिला है। नेक्स्ट ये मेरी दादी की तरफ से, मम्मा पापा की तरफ से था, और ये ताई की तरफ से। मेरे दादी ने सिंपल दी है, बट क्योंकि फैंसी ड्रेसेस मेरे पास बहुत सारी थी, मेरे स्पोर्ट्स मीट भी आ रहा है, तो दादी ने मेरे को ये सिंपल दी है क्योंकि मेरे पास ये टॉप और पजामी इस कलर की नहीं थी। तो इसलिए, क्योंकि हमारा एनुअल स्पोर्ट मीट आ रहा है, तो मैंने इसके बारे में दादी को बताया था, तो दादी ने इसके मेरे को शायद ये मेरे साइज का पैक है, तो मैंने इसको पहन नेक्स्ट हमें मिलती है पजामी। ये देखने में बिल्कुल मेरे साइज के ही लग रहे हैं बाद में। और ये मेरी बेस्ट फ्रेंड सृष्टि ने दिया था, हमने उसको टुगेदर बुलाया था, तो उसने मेरे को ये 2 क्यूट इयरिंग्स दी थी, तो उसने टुगेदर में डाल के दे दी। ये मेरे को बहुत क्यूट लगी है इयरिंग्स। तो ये था मेरा आज का ब्लॉग मेरे बर्थडे का, और मैंने वो वीडियो नहीं बनाई थी मेरे बर्थडे की, इसलिए आप लोगों को इस वीडियो पे ढेर सारी विशेष देना हैप्पी बर्थडे की। थैंक यू, बाय बाय।